हबीबी इंडिया में गर्मी बहुत होती हबीबी हबीबी पैसा लाती हमको दे माल दिखा दो माल हबीबी तू भाई साहब दीदी के लिए एक नंबर होती जल्दी करती माहौल सही नहीं होती वल्लाह दीदी एक नंबर होती वल्लाह दीदी पुलिस आ गई अरे साला नहीं सप्लाई करती दुबई तक और ठीक होगा Oh no! Oh no!你别笑，我最近赚一个眼。